सब लोग सोचते हैं स्पेस बिल्कुल साइलेंट होता है, लेकिन ये सच नहीं है। नासा ने प्लैनेट्स के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स रिकॉर्ड किए और उन्हें साउंड में कन्वर्ट किया। ये है जुपिटर की आवाज। अब सुनो, साइडेन। और ये है वीनस, एक जलती हुई टॉक्सिक दुनिया। स्पेस साइलेंट नहीं, बल्कि एक मैसिव कॉस्मिक रेडियो है, जहां प्लैनेट्स, स्टार्स और ब्लैक होल्स अलग-अलग सिग्नल्स भेजते हैं। गैलेक्सी का हर कोना एक मिस्टीरियस फ्रीक्वेंसी से भरा हुआ है। पार्ट 2 चाहिए तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और फॉलो और लाइक कर लो।